जय खालिद भाई सवाल का सिलसिला जारी था आपसे गुफ्तु चल रही थी नाज़िन बहुत सारी गुफ्तु जो है वो कैमरे में हम रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे आ, उसकी वजह यह है कि वो हमें बी पर शामिल करना पड़ जाएगा <laughs> तो खुली डुली गुफ्तु ऐसी होती है जहा खालिद भाई हमने आखिर सवाल किया था बात करे थे हम खास आपका एक जुमला जो उन्होंने लार्ज फोरम्स के हवाले से तंजीम साजी का तो ये तंजीम साजी कर, करते नजर इसके कि उसके क्या मानी बन गए और सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग होती रही तंजीम साजी तो एक मनम करने का एक अमल है किसी भी तहरीक को किसी भी रवैये को किसी भी कानून को तो पाकिस्तान तहरीकानसाफ़ चूँकि एक तहरीक है और तहरीक में नजम नज़म जो है वो एक लाजमा है और नज़म ज़ब्त के बगैर कोई तहरीक मुकम्मल नहीं होती कराची सिंध की बात अगर हम करते हैं बिलखसूस कराची की बात करते हैं ओवरऑल तो पाकिस्तान के बात नहीं कर रहे हैं कि वहाँ के जो आ, मकतदर हल्के में उस पर बेहतर बात कर सकेंगे हम एक ख़ास दायरे में बात करेंगे कि कराची में या सिंध में पाकिस्तान इंसाफ की तंजीम साजी की क्या सूरत हाल है आले? आपने बड़े कमाल महारत से जो है ना आपने कोशिश की है दरिया को कोजे में बंद करने की जबकि आप पूरे सुनारियों को नहीं लेंगे तो आप इस बात को आगे लेके नहीं चल सकते चाहे इस्लामाबाद हो चाहे चले ऐसा करते हैं बड़ा कर लेते हैं, <laughs> हैं। कराची से सिंध और सिंध से फैल जाते हाँ, हैं सिंध से फैलते हैं देखिए तंजीम साजी किसी भी पार्टी का या किसी भी तहरीक का जो है हर अव्वल दस्ता जिसको कह सकते हैं बैकबोन आप कह सकते हैं हर अव्वल दस्ता तो नहीं बैकबोन कह सकते हैं आप बैकबोन होती है ये बैकबोन बहुत ज़रूरी है अब जबकि आप हुकूमत में भी हैं तो इस बैकबोन को आपको संभालना बहुत ज़रूरी है इससे क्या होता है कि आप फ्यूचर लीडर्स जो होते हैं उनकी ग्रूमिंग करते हैं और फ्यूचर लीडर्स आगे आते हैं ऐसे ही या है। तो आप फिर तंजीम साजी कर लें किसकी तरह नून लीग की तरह या पीपल्स पार्टी की तरह वरासती सियासत मोरूसी सियासत जब मोरूसी सियासत को आप पी जो है उसका तो मोटो यही है उसका तो लोगो ये है कि मोरूसी सियासत से नो टू मौसी सियासत तो मरूसी सियासत को किल करने का सबसे आसान तरीक़ाकार होता है कि आप तनजीम साजी कर प्रॉपर तंजीम साजी तंजीम साजी जो है वो जब आप स्ट्रक्चरल कहना चाह रहे हैं ना जी जी स्ट्रक्चरल कहना चाह रहा हूँ उसके अंदर जो है आपको आप फिर अपने मेंबर्स को जो आपके प्रॉपर मेंबर्स हैं जिन लोगों ने आपके साथ काम किया आप उनको मौका दें कि वो अपने लीडर्स खुद से चूज करें सही और फिर उसके पीछे आप खड़े हो जाए चले हम पिछले जो आधवार गुजरे जो प्री इलेक्शन जिसको कह सकते हैं कि एक वो कन्सेप्ट प्रॉब्लम हो रही थी और उसके ऊपर खान साहब ने जो एक टेक लिया है उन्होंने कहा कि भाई ये सब चीज़ें छोड़ दो आप सिर्फ मुझे वोट दे रहे हो मुझे देखो बाकी सब सेट हो जाएगा नो वी आर इन द गमेंट हुकूमत में और इससे अच्छा मौका किसी को नहीं मिलता कि वो फ्लोरिश हो फ्लोरिश करने का तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप ऐसे लोगों को सामने लाएं कि आप का वजूद जो मासेज हैं उनमें रिकिग्नाइज हो एक होती है तंजीम साजी जिसको आप इलेक्टेड पर्सन कह सकते हैं यानी नियरर एंड डियरर सही। और एक होती है जो कि आप मासिस के लिए करते हैं कराची में इस चीज़ का बहुत बड़ा फुकदान है स्पेशली सिंध में कराची और हैदराबाद दो अलीहदादा जगहें हैं हैदराबाद जो है वो एक सेकेंड बिगेस्ट सिटी ऑफ सिंध है मैं पिछले दिनों आपको पता है कि हम लोग हैदराबाद के उस पर गए हुए थे विजिट पर गए हुए थे ऐसे ही घूमने फिरने गए थे कोई पोलिटिकल वो नहीं था उधर हम लोगों को कुछ दोस्तों से हमारे को मुलाकात हुई हम लोगों ने देखा इन डेप्थ थोड़ा सा समझने की पी को समझने का मौका मिला आप यकीन करें कि वहाँ का हाल इतना बुरा है कि वहाँ पर उन लोगों को मुसलत जिसको बोलते हैं ना मुसलत कर दिया गया कि जिन लोगों ने मेहनत की जिन लोगों ने वोटिंग करवाई जो लोग आपके मुश्किल के साथी थे जो खड़े हुए किसके सामने एम के सामने स्पेशली और पीपल्स पार्टी के सामने और माफिया, का सामने, माफिया ने का, ने? का सामने आप सिंपल सी बात जबरदस्त आपने बात कर दी पॉलिटिकल माफिया के सामने खड़े हुए पॉलिटिकल टेररिस्ट माफिया के सामने खड़े हुए एक तो होता है ना माफिया नॉर्मल होती है एक होती टेररिस्ट खतरनाक तो उनके सामने खड़े हुए तो अब उन लोगों को पीछे कर दिया गया है और अपने लोग ला के मुसलत करने लग गए हैं एंड इट इज अ टाइप ऑफ करप्शन आल्सो बिल्कुल ऐसे ही तो जब करप्शन कर रहे हैं इतनी बड़ी सतह पर तो इसको भी देखा जाए ये करप्शन कैसे है उसके अंदर यही होता है करप्शन के अंदर कि मैं अपने मर्ज़ी का बंदा लेकर आऊँ सही है देखा अच्छा खाता पीता ये उसको लेकर आगे आगे उसको कहा तुमको तंजीम साजी में आगे तंजीम में लेकर आता हूँ <laughs> उसके बाद उसकी गाड़ी इस्तेमाल होती है उसके बाद वो बंदा मुख्तु जगहों पर आपको लेके कर यानी यू वो आपके लिए एक राइडर जैसा किरदार अदा करता है पार्टी के लिए उसकी कारकरी सिफर रहती है क्योंकि वह फिर पर्सनल चीज़ों के अंदर गेंद भी करता है और पर्सनल आपको आ, आपको देता भी है पर्सनल सपोर्ट ये तो वही मामला होगा छोटे छः नंबर का पाना ले है, वो वाला मामला हो गया ये उस बिल्कुल बिल्कुल उससे भी ख़तरनाक मामला हो जाता है क्योंकि ये सियासत है तो इसलिए मैं आपके चैनल के तवसत से जो आज हम बैठे हैं मैं दरख्वास्त करूँगा किसी से भी नहीं चेयरमैन पी टी आई जनाब इमरान खान साहब से कि सर प्लीज़ इस पर थोड़ी सी तोजो दें यही लोग हैं जो आपको कवर अप देंगे जो महंगाई हो रही है कौन लोग महंगाई कर रहे हैं माफिया क्या कर रहा है आपकी आपकी जड़ों को खोखला करने की कौन कोशिश कर रहा है मंजी थे मंजी थल डांग किधर आपने फेरनी है यह आपको आपका वर्कर बताएगा सर आप इन पर कॉन्फिडेंस रखें ये आपका वर्कर पढ़ा लिखा भी है शूर में भी है और आपका तरबियत याफ्ता भी है बिल्कुल आपकी तरफ देखता है किसी तरफ नहीं देखता खान साहब एक चीज़ बिल्कुल वाजह है कि पी का वर्कर किसी से सेटिस्फाई नहीं है एक तो किसी भी दूसरे लीडर से सेकेंड ईयर कह रहे हैं फर्स्ट ईयर कह रहे हैं थर्ड ईयर कह लें किसी से नहीं ये सिर्फ और सिर्फ देखता है एक शख्स को जिसका नाम है इमरान खान बिल्कुल ऐसा ही तो आप प्लीज़ इस चीज़ पर तोजो दें कराची के अंदर अच्छे लोगों को लेकर आए जो कि तंजीम को लेकर आगे चलें आगे जो ग्राउंड बैटल ग्राउंड जो बनने वाला है वो उसका सीनारी बड़ा डेंजर है अगर वो बैटल ग्राउंड जिस तरीके से देखा जा रहा है या नेक्स्ट वो आएगा किधर आपकी बलद्यातीक्शन में तो आपको भी आप भी देखते हो आप तो सारा दिन फिरते हो बाहर मुगल भाई तो आप, आप आप आपको कितने लोग मिलते हैं आपको करते हुए आप मुझे बताएं कितने लोग सेटिस्फाई हैं यानी कि इवन दो दे आर रेडी टू वोट खास साहब साहब बात में आप रखिएगा आपको वोट आप देने रहे हैं सब लेकिन देना चाह रहे हैं इस तंगी के बावजूद तंग है वो आपके जो मुसलत करदा खास कह लें जिन्होंने आपको आपके घेरा तंग किया हुआ आपके पास बैठे हुए हैं जो आपको सब अच्छा अच्छा की नवीद देते हैं और सब सबज है सब्ज है हर तरफ सब्ज हर तरफ जनाब सब कुछ पुरसकून है वो ऐसा नहीं है स्नारी लोग बहुत तंग हैं मगर लोग उस तंगी की वजह से ये नहीं कि आपसे दूर हो रहे हैं मगर वो तंगी उनकी आप ख़त्म करें वो आपकी तरफ देख रहे हैं और हमको आपसे ही वो उसका हल चाहिए अगर ये लोग कारकरी नहीं दिखा सक रहे जिनको आप लेकर आए थे और जितना आपने वादा किया था जो कारदगी नहीं दिखाएगा घर जाएगा आपने पहली स्पीचेस में ये बताया था कौन को तो वो स्टिक देर हम आपके साथ उधर ही खड़े होते हैं कि भाई आप हमारे को रिलीफ दें गरीब आदमी को रिलीफ दें सर सर वीट आटा चीनी दाल सब्ज़ी बिजली जो भी बेसिक आप कह लें वो कोई भी जो गवर्नमेंट का ऑफिशल है इस चीज़ को अनकंट्रोल्ड टाइप की चीज़ें हैं कोई कंट्रोल नहीं कर रहा गवर्नमेंट की नॉन फंक्शनैलिटी है मिनिस्टर्स जो हैं डिसकोनेक्ट हैं अपने आम लोगों से बिल्कुल भी उसकी कनेक्शन में नहीं है ना ही मिनिस्टर तक अप्रोच है कुछ लोगों की अप्रोच है मुगल भाई भी बैठे हुए मुग़ल भाई तो पीटीआई ऑफिशियल्स के करता दर्ताओं में रहे हैं जिन्होंने कराची के अंदर इस चीज़ को उठाया और इसके अंदर काम किया पीछे बैकग्राउंड में किया शायद बहुत कम लोगों को ये बात पता हो इतफाक़ से मुझे पता तो मैंने बता दी इनकी इजाज़त के बगैर मगर ये कि ये वो लोग हैं जो कि पी का सरमाया है तो ये लोग आपको इन लोगों को कोई होदा नहीं चाहिए कोई काम इनको ये नहीं है कि कोई गेन आपसे करवाना चाहते हैं कोई जॉब्स आपको कहते हैं ये तो हम भी नहीं कहते बट दे वांट रिलीफ वो आपको अपडेट करना चाहते हैं आप इन लोगों से कम्युनिकेट करें और ताकि ये आपको अपडेट दें प्रॉपर बगैर लगी लिपटी के आप उसको देखें और करें अब गवर्नर हाउस में चंद लोगों को बैठाया हुआ है अब गवर्नर हाउस के अंदर आप देख लें कि उनकी जो कारदगी है जो पीटीआई टी ऑफिसर्स जो उधर बैठ के जो सोशल मीडिया के लिए बैठे हुए हैं कुछ चंद लोग चंद दश उन्होंने एक लॉबी अपनी बना ली है कि वो अब किसी और को बाहर से अपने करीब नहीं आने देते कि अगर ये आ गया कार दिखाने वाला बंदा मेरे करीब आ गया या मैंने इसको इंट्रोड्यूस करवा दिया या कभी आप जो आते हैं कराची और आके विजिट करते हैं तो वो ओरिजिनल लोगों को तो दूर रखते हैं कि वो लोग किसी तरीके से आ नहीं जाएं ख़ान साहब ये भी बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि ये लोग जिनको आप लोगों को मिलवाना चाहिए जिन लोगों को आपने जिम्मेदारियाँ दी हैं जो इस्लामाबाद में बंदे बैठे हुए हैं मैं अगर नाम लूँ उनका तो फिर शायद एक अलग से बहस ज्यादा हो जाए मुगल भाई नहीं। मैं नहीं लूँगा आपके सबके दोस्त भी हैं वो हमारे दोस्त भी हमारे दुश्मन नहीं है बट दे आर नॉन फंक्शनल वो सहमे हुए खौफजदा और डरे हुए हैं वो नहीं चाहते कि ओरिजिनल लोगों को आपसे मुलाकात कराई जाए और उनके हाथ में माइक दिया जाए ताकि वो बात करें और आप तक सही बात पहुँचाएं क्योंकि जब आप बैठते हैं आके या जिस जगह पे जाते हैं तो पहले से उनके जहन में ये दिया जाता है कि भाई तुमने ज़्यादा लंबी बात नहीं करनी कोई ऐसी बात नहीं करना जिससे मुश्किल बने तो वो उनको चाहिए गूंगे और बहरे वही द सेम हो जो कि नून लीग और फिर पीटीआई करती रही कि यस सर यस सर यस सर करवाएं तो ये लोग क्यों बैठे हुए हैं ये हमने से ही थे मगर इतने खौफज़दा लोग इतने ज़्यादा खौफजदा लोग वो जिन लोगों को बुलाते हैं तो वो चंद अचकास को क्यों बुलाते हैं आपने कभी पूछा आप हमारे ट्विटर हैंडल्स पे आते हैं आप देखें कि कौन लोग आपके लिए फ़ाइट कर रहे हैं क्यों फ़ाइट कर रहे हैं ये लोग ये आपके लिए फ़ाइट कर रहे हैं आपसे मोहब्बत करते हैं और इस गवर्नमेंट को आगे लेके जाना चाहते हैं ताकि हम लोग माफिया से आपके साथ खड़े हों आपसे शोल्डर में लाएँ माफिया के बेसिकली खिलाफ हैं तो ये बड़ा बहुत बड़ा इशू है कि इन लोगों को मौका मिलना चाहिए हर लोगों को मौका मिलना चाहिए चूज़ एंड सेलेक्ट वाली बात ख़त्म होनी चाहिए नियरर एंड डियरर वाली बात ख़त्म होनी चाहिए ये चीज़ इंतहाई गलत है गलत हो रही है और इंतहाई खूफसत है इसी तरीके से जो तंजीम है तंजीम के अंदर भी रेप्लिका है लोगों को अपनी मर्जी के लोगों को ला के रखा जाता है जिससे लोग मासेज जो हैं डिस्कोनेक्ट हैं दे डोंट लाइक बिल्कुल भी नहीं वो लोग ना ग्राउंड पर हैं ना किसी और जगह पर हैं और ये लोग चाहते हैं कि इनके पास जाकर इनकी जी हजूरी की जाए या इनके आगे पीछे भागा जाए और टायर मुग़ल जैसे लोग बना बन जाए और वैसा सिनारियों क्रिएट हो इट विल नॉट हैपन स्पेशली आई डोंट नो अबाउट अदर प्रोविंसेस बट कराची में द सिटी वेयर आई लिव के यहाँ पर तो सिनारी ही अलग है सर एम क्यूम ने एक काम किया मुग़ल भाई कि उसने ये काम किया कि उसने लोगों को इतना शोर दे दिया कि लोग जो है आप अपनी गली मोहल्ले के अंदर जो है ना अपने एम को एम को जो भी जो नुमाइंदे हैं अपने वफाकी और कौमी सतह के वो उनको अपने घर के डोस्टर पे देखना चाहते हैं है, है। है। ये चीज पॉजिटिव थी एमक्यूएम क्यूम की इस चीज़ को पॉजिटिव चीजों को लिया जाए उसके अंदर तंजीम के अंदर कि वो क्या करते रहे कि जिसकी वजह से वो इतनी देर तक पब्लिक के दरमियान में बने रहे तो इस तरीके से ये लोग जब डिस्कोनेक्ट होंगे हमारे से तो ये कराची वाले लोग तो उनके दरबार में हाजिरी कभी भी नहीं देंगे इट विलपन सर हमने सीखा ही है सीखा मोदी तो सरकार तो <laughs> क्योंकि एक अरसे से चार साल उनके करते हुए आ रहे हैं उनके सरप्रस्ती के अंदर पले ये लोग अब इनको कुछ चीज़ें अच्छी भी इन्होंने सीखी हैं हम लोगों ने एम क्यूम से एम क्यूम नॉट ऑल अबाउट द नेगेटिवनेस और गलत कामों के लिए उसमें बहुत सी अच्छी चीजें भी थी तो वो अच्छी चीजें हम लोगों को अडॉप्ट करनी चाहिए और इसमें कोई बुराई नहीं है अच्छी चीजें अडॉप्ट करनी चाहिए आप तो आप इन लोगों को एक्टिव करवाएं जिन लोगों ने वोट लिए हैं ताकि वो जाएं और इनको एम्पावर भी करें खाली एक्टिव करने के लिए नहीं दे नीड एम्पावरमेंट एम्पावरमेंट कैसे होगी मैं आप कई एम के साथ मिला या एम के साथ मुलाकात होती है तो नाम तो मैं नहीं ले सकता सब कॉन्फेडिशल का, बात होती है मगर जो बात होती है वो मैं आपको बता सकता हूँ कि उन लोगों को भी जो ऊपर आपके चंद बड़े बैठे हुए हैं उनकी आशीर्वाद के बगैर काम नहीं होता वो लोग भी फंसे हुए हैं देखते हैं और वो लोग भी आप तक हमारे नुमाइंदे मुंतखब नुमाइंदे उनको आप तक रसाई हासिल करने के लिए बहुत सी जगहों से गुजरना पड़ता है बहुत से लोगों को खुश करना पड़ता है